وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا يحل لامرئ من اخيه الا ما اعطاه عن طيب نفس منه فلا تظلمن انفسكم الا لا يحل لامراه ان تعطي من مال زوجها شيئا الا باذنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم ايها الناس ان لكم على نسائكم حقا ولهن عليكم حقا لكم عليهن الا يؤطين فرشكم احدا تكرهونه وعليهن ان لا ياتين بفاحشه مبينه فان فعلن فان الله قد اذن لكم ان تهجروهن في المضاجع وان تضربوهن ضربا غير مبرح فان انتهين فلهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف واستوصوا بالنساء خيرا فانهن عوان لكم لا يملكن لانفسهن شيئا فاتقوا الله في النساء فانكم اخذتموهن بامان الله واستحللتم فروجهن بكلمات الله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم سامعین گرامی ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آخری انمول خطبہ حجۃ الوداع کے حوالے سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی فرد کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی سے اس کی مرضی کے بغیر کوئی چیز لے ہاں اگر کوئی اپنی مرضی سے کوئی چیز اپنے کسی بھائی کو اپنے کسی عزیز کو دیتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم سے منع کیا کسی فرد کی کسی بھی چیز پر زبردستی قبضہ کرنا اور اس کو اپنے قبضے میں لے لینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے چاہے وہ چیز چند روپوں کی ہو یا اس کی قیمت بہت زیادہ ہو اس حوالے سے اگر ہم غور کریں تو ہمارے معاشرے میں یہ والا ظلم بھی کچھ کم نہیں ہے کتنے ہی مکانات کتنی ہی دکانیں اور پلازے کتنے ہی کھیت اور کھلیان ایسے ہیں کہ جو دوسروں کی زمین پر قبضہ کر کے بنائے گئے ہیں ہمارے گاؤں دیہات میں چھوٹے بڑے شہروں میں کتنی ہی گلیاں محض اس وجہ سے تنگ ہو گئیں کہ ہر شخص نے جب اپنا مکان بنانا چاہا تو ایک آدھ فٹ اس میں اضافہ کر دیا ایک آدھ قدم ادھر سے ادھر بڑھا کر اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی تنگی پیدا کر دی اور وہ اپنے گمان میں یہ محسوس کرتا رہا کہ میرا گھر اور میرا پلازا اور میری دکان کھلی ہو چکی ہے کتنے ہی کھیت اور کتنی ہی زمینیں ایسی ہیں جو ان مالکان کی نہیں ہے بلکہ دوسرے افراد کی زمینیں ہیں جن پر زبردستی قبضہ کیا گیا اور اس قبضہ کرنے والی زمینوں پر وہ اہل تقویٰ بھی شامل ہیں جنہوں نے مدرسے کے نام پر مسجد کے نام پر اور اللہ کے گھر کے نام پر اس قانون کی پابندی نہیں کی جو اس ملک یا اس علاقے کا قانون ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت واضح انداز میں یہ بات تعلیم دے رہے ہیں کہ کسی فرد کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کا مال اس کی اجازت کے بغیر لے اگر وہ اجازت دے دیتا ہے تو پھر وہ اس کے لیے جائز ہے اور کیسا خوبصورت پہرایا ہے اللہ کے رسول کا آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ فلا تظلمن انفسکم اے لوگو اپنے آپ پر ظلم مت کرو یہ نہیں فرمایا کہ اپنے بھائی پر ظلم مت کرو اپنے پڑوسی پر ظلم مت کرو
क्योंकि देखने में तो ये आता है ना कि जिसकी ज़मीन पर कब्ज़ा किया गया है उस पर जुल्म किया जा रहा है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह चूँकि बसीरत की निगाह है, उसे उस फ़र्द के अंजाम को देखने की सलाहियत हासिल है। इस वजह से अल्लाह के रसूल उस फौरी फ़ायदे की बुनियाद पर उसके लिए बात नहीं कह रहे, बल्कि उसे आइंदा आने वाले नुकसान की बुनियाद पर उसे ये समझा रहे हैं कि अपने आप पर जुल्म मत करो। दूसरों की ज़मीन पर कब्ज़ा करोगे, दूसरों के मकान पर और दुकान पर कब्ज़ा करोगे, या फिर सरकार की ज़मीन पर नाजायज़ कब्ज़ा करोगे, तो ये अपने आप पर ख़ुद से जुल्म करना होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुनिया में अगर किसी शख्स ने किसी की ज़मीन का एक बालिश्त भर भी नाजायज़ अपने कब्ज़े में ले लिया है, तो क़यामत के दिन, क़यामत के रोज़ हश्र के मैदान में 7 ज़मीनों का बोझ उठाना पड़ेगा उसे। ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह के रसूल जब तमसील और तशबीह बयान करते हैं तो उस मामले की शिद्दत को बयान करना मकसद होता है, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ से मना फरमाया कि जुल्म और ज़्यादती जो है ये हमेशा अल्लाह और उसके रसूल को नापसंद है। यहाँ ज़िमनन एक बात मैं आपकी खिदमत में पेश कर दूँ कि हम जो आजकल बारिश की कमी और पानी की किल्लत का सामना कर रहे हैं, तो रसूल रहमत अलैहिस्सलाम इसके बारे में एक इशारा फरमाते हैं कि दरहकीकत इस तरह की तंगी जो है ये इंसान के अपने जुल्म की बुनियाद पर हुआ करती है, उसकी अपनी ज़्यादती की बुनियाद पर भी हुआ करती है। अल्फाज दो तरह के अल्लाह के रसूल ने इस्तेमाल किए। एक ये बात फरमाई कि जब भी लोग ज़कात देना छोड़ दें, यानी अल्लाह के बंदों पर ख़र्च करना छोड़ दें, सरमायादार अपना सरमाया समेटना शुरू कर दें और हर तरफ लूट मार बस एक मच जाए और लोगों की ज़रूरतों का ख्याल, उनकी मजबूरियों का ख्याल ना रखा जाए, तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उन पर बारिश बंद कर देता है। फिर फरमाया कि अगर कभी बारिश बरसती भी है तो उन चौपायों की वजह से, उन जानवरों की वजह से बरसती है जो ज़मीन पर रहते हैं। आपका फरमान है कि लौ लल बहाइम लम युमतरू, अगर ये जानवर और चौपाए ना होते तो उन पर कभी बारिश ना बरसती। और दूसरी बात ये आपने इरशाद फरमाई कि जो लोग भी माप और तोल में कमी बेशी करते हैं वो भी जुल्म ही की एक कैफियत है, तो अल्लाह ताला फिर उनके हुक्मरानों के ज़रिए से उनकी ज़िंदगी को अजीरन बना देता है, तंग कर देता है, उनकी मईशत तंग हो जाती है, उनकी ज़िंदगी तंग हो जाती है और फिर सुल्तान हुक्मरान जुल्म करना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ भी उसी ज़िमन में ये बात कही गई है कि लोगों अपने भाई के किसी भी सामान को, किसी भी चीज़ को अपने कब्ज़े में मत लो जब तक कि उसका इज़्न और उसकी इजाज़त मौजूद ना हो। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत अहम तरीन मौजू की तरफ हमारी रहनुमाई फरमाई है और फरमाया कि अला ला यहिल्लु लिइम्रअतिन अन तुअतिया मिन माली ज़ौजिहा शैअन इल्ला बिइज़्निही, किसी खातून को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वह अपने शौहर के माल में से उसकी इजाज़त के बग़ैर किसी को दे। इसमें दो नुक्ते बहुत अहम हैं। एक नुक्ता यह है कि माल की तकसीम में एक माल वो है जिसका मालिक शौहर है और अल्लाह के रसूल ने उसका ज़िक्र खुसूसी तौर पर यहाँ पर किया है, और एक माल वो है जिसकी मालिक खुद खातून है, उसके बारे में कोई हर्ज नहीं है कि वो अपने माल में से जिसको जितना चाहे दे सकती है क्योंकि वो उसकी मुख्तार है। और इस्लाम से पहले खातून को ये हक़ मिल्कियत हासिल नहीं हुआ करता था। जो भी घर में माल दौलत हुआ करती उसका इख्तियार वहाँ के मर्दों को हुआ करता था, और अगर कुछ अच्छे ख़ानदानों में ये रिवायत थी भी तो वो बहुत ही महदूद तादाद में ख़ानदान मौजूद थे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खातून को अल्लाह के हुक्म से माल का मालिक बनाया। जिस माल की मालिक खातून है उसे अपने माल को इस्तेमाल करने और उसे खर्च करने की पूरी इजाज़त है।
लेकिन जो माल शौहर का है, खातून को उसमें इतनी इजाज़त अल्लाह के रसूल ने दी है कि वो अपनी घर की ज़रूरत को पूरा करने के लिए अगर खावंद की इजाज़त के बग़ैर भी उसमें से खर्च कर लेती है, अपने खाने पीने के हवाले से, घर की ज़रूरत को पूरा करने के हवाले से, बाल बच्चों की ज़रूरतों को पूरा करने के हवाले से, तो इस हद तक इजाज़त है। लेकिन अपने शौहर के माल में से किसी दूसरे फ़र्द को, अपने ख़ानदान के किसी आदमी को या किसी घराने को वो अगर देना चाहे तो अल्लाह के रसूल ने इस बात की इजाज़त नहीं दी।